ये डालना है ओखला बर्ड सेंचुरी। आ जाते इससे तो एक ही साथ आते। मैं कह तो रहा था, तुम्हारी बात मैंने सुनी नहीं। मुझे लगा फंस फंस के बैठेंगे, फिर ऐसे होगा। देखो मैं उधर से घूमना था। इधर सबने एक ही कोट ले रखा है। तीनों आ रही हैं, तीनों के कोट मतलब पैटर्न एक सही है ना, सस्ते मिल जाएगा। हाँ ये ऐसी चीज़ें तो मिल जाती हैं। शायद कौन सा वो है सरोजनी मार्केट में मिलेगी। हॉट जाओ तुम दोनों चल पकड़ तो पहले बड़ा भारी हो गई।